एमी प्लांट में वैक्यूम बार बार गिर रही है तो सबसे पहले वैक्यूम लीकेज टेस्ट करना जरूरी है। वैक्यूम लीकेज टेस्ट का मतलब होता है सिस्टम के अंदर एयर लीक को आइडेंटिफाई करना। सबसे पहले प्लांट को शट डाउन करो और वैक्यूम सिस्टम आइसोलेट करो। अब वैक्यूम क्रिएट करके फीड और स्टीम सप्लाई बंद रखो। अगर वैक्यूम धीरे धीरे गिरती है तो सिस्टम में लीकेज है। लीकेज चेक करने के लिए फ्लैंजेस, गैस्केट्स, मैनहोल्स, वाल्व्स और कंडेंसर जॉइंट्स पर सोप सॉल्यूशन लगाओ। जहां बबल बने वहीं एयर लीक है। लीकेज ठीक किए बिना वैक्यूम कभी स्टेबल नहीं रहेगी। ऐसी और प्रैक्टिकल प्लांट ऑपरेटर वीडियोस के लिए फॉलो करें प्लांट ऑपरेटर एकेडमी।